નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો આર કે એજ્યુકેશન ચેનલમાં હું આપનું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે ધોરણ પાંચ સ્વ અધ્યયન પોથી ભાગ ત્રણમાં પાઠ નંબર નવ કેસા હિન્દી વિષયમાં ભણીશું પ્રશ્ન નંબર એક સહી વિકલ્પ ચૂનીએ એમાં પહેલું છે શબ્દાર્થ કી સહી જોડ પહોંચાનીએ એમાં સાચો વિકલ્પ છે અનુઠા એટલે उत्तम बे मुझे पहचानिए हलवा तो मेरा भी बनता है तो यहाँ साचो जवाब गाजर त्रण मुझसे कचुम्बर बनता है एमा साचो जवाब ककड़ी चार दूधी के लिए हिंदी में किस शब्द का प्रयोग होता है तो लौकी प्रश्न नंबर बे अ निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए पहलू कौन सी सब्जी कलगीदार होती है तो जवाब आपसे बैगन की सब्जी कल बैंगन सब्जी कलगीदार होती है बे कच्चे टमाटर का रंग कैसा होता है तो कच्चे टमाटर का रंग हरा होता है त्रण कौन सी सब्जियों का स्वाद कड़वा होता है तो जवाब आपसे करेले का स्वाद कड़वा होता है चार सभी सब्जियां किस सब्जी के बिना अधूरी है तो जवाब सभी सब्जियां आलू के बिना अधूरी है पाँच कौन सी सब्जी से हलवा बना सकते हैं तो जवाब छः गाजर और लौकी से हलवा बनता और बना सकते हैं। है टमाटर का स्वाद कैसा होता है टमाटर का स्वाद खट्टा मीठा होता है सात ऐसे फल बताइए जिसकी सब्जी भी बनती है तो केला और सेब इन दोनों फल की सब्जी बनती है आठ मसालों से रसोई में क्या फर्क पड़ता है तो मसालों से रसोई का रंग स्वाद और खुशबू बढ़ जाती है प्रश्न नंबर बे सूचना अनुसार उत्तर लिखिए एक जमीन के नीचे पैदा होने वाली सब्जियाँ तो आलू लहसुन शकरकंद प्याज अदरक और गाजर बे बेलों पर होने वाली सब्जियाँ तुरई लौकी कंकोटा करेला ककड़ी और कद्दू तरण कचुम्बर में उपयोग की जाने वाली सब्जियाँ टमाटर बंद गोभी प्याज गाजर ककड़ी मूली चार कच्ची खाई जा सके ऐसी सब्जियां ककड़ी टमाटर बंद गोभी प्याज मूली गाजर प्रश्न नंबर बे गई सब्जियों के रंग रूप आकार या स्वाद के बारे में दो दो वाक्य लिखिए पहला है गाजर गाजर लाल रंग का होता है गाजर की सब्जी और हलवा बनता है गाजर का स्वाद मीठा होता है बे लौकी लौकी हरे रंग की होती है लौकी आकार में लंबी होती है लौकी की सब्जी और हलवा बनता है त्रौ टमाटर टमाटर लाल रंग का होता है टमाटर का स्वाद खट्टा मीठा होता है टमाटर का आकार गोल होता है चार बैंगन बैंगन काले गुलाबी बैंगनी आदि रंग रंग में मिलते हैं बैंगन गोल या लंबे होते हैं बैंगन का भरता भी सबको पसंद है पाँच करेला करेला हरे रंग का होता है करेले का स्वाद कड़वा होता है कड़वा होने के कारण कई बीमारियों को ठीक करने में भी उपयोगी है प्रश्न नंबर त्रन नीचे दिए गए चित्र का वर्णन कीजिए तो आपको यह चित्र देखना है और उसके बारे में आठ से दस वाक्य लिखने हैं यह सब्जी मंडी का चित्र है सब्जी मंडी में सब्जी की दुकान लगी है दुकानों पर ग्राहक खड़े हैं, वह ग्राहक के आने की राह देख रहे हैं। दूसरे दुकानदार से एक लड़की सब्जी खरीद रही है जमीन पर कपड़ा बिछाकर दो स्त्रियां सब्जी बेच रही है एक लड़का नीचे बैठी हुई सब्जी वाली से सब्जी खरीद रहा है चित्र में एक कुत्ता भी खड़ा है। प्रश्न नंबर चार अ दिए गए चित्र को देखकर हिंदी और गुजराती में नाम लिखिए तो आपको चित्र के सामने हिंदी में और गुजराती में दोनों भाषा में नाम लिखने हैं पहला चित्र है आलू उसका गुजराती है बटाटा या बट बटाका शकरकंद शक्करू करेला कारेला, लौकी दूधी भिंडी भिंडा गोभी कोबीज फुल गोभी फुलावर मटर वटाणा बैगन, रींगण चुकंदर बीट प्रश्न नंबर चार ब सब्जियों की सूची बनाइए और सूची में से अपनी मनपसंद सब्जियों के सामने राइट का निशान कीजिए तो सब्जियों के नाम दिए गए हैं और बाजू में मनपसंद सब्जियां है उसमें आपको राइट का निशान करना है आपको मनपसंद हो ऐसी सब्जियों के नाम के सामने आपको राइट करना है तो पहली सब्जी है आलू टमाटर प्याज बैगन भिंडी लौकी गाजर मूली धनिया मिर्च फूलगोभी बंद गोभी बंदगोभी, पालक प्रश्न नंबर चार क भिन्न शब्द पर गोल कीजिए जैसे ककड़ी गाजर बंद गोभी केला तो केला फल है और ककड़ी गाजर बंद गोभी वह सब्जियों के नाम है उदाहरण के अनुसार हम नीचे दिए गए पांच वाक्य लिखेंगे एक उदाहरण के अनुसार नीचे दिए गए पांच शब्दों के भेद हम पहचानेंगे नेर धनिया, गुलाब चमेली तो इसमें धनिया अलग शब्द है दो मिर्च अदरक फूलगोभी लहसुन तो फूलगोभी भिन्न शब्द है तीन पपीता मूली आम अनार यहाँ मूली भिन्न शब्द है चार पालक गाजर सेब लौकी यहाँ सेब भिन्न शब्द है पाँच भिंडी बंद गोभी तुरई केला यहां केला भिन्न शब्द है प्रश्न नंबर चार ड नीचे कोष्टक में बाईस सब्जियों के नाम छिपे हैं। उन्हें ढूंढिए उस पर गोल कीजिए और नीचे लिखिए हमने कोष्टक में गोल किया है आपको देखकर आपकी पुस्तक में यह शब्द को पहचानना है और गोल करना है जैसे कि लौकी टमाटर धनिया करेला बंद गोभी शकरकंद मिर्च भिंडी प्याज लहसुन फुलगोभी कद्दू रतालु ककड़ी तुरई चचरीडा बैगन अदरक जमीकन चचरीडा कुंदरू मूली प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए नॉक जॉक करना हल्की फुल्की बहस या तकरार करना तो वाक्य है भाई और बहन खेलते खेलते नोक जॉक करने लगे दूसरा वाक्य बात काटना तो इसी की बात पूरी होने से पहले बीच में बोलना वाक्य जब भी सीता कुछ कहती उसकी माँ बात काट देती है तीन मुंह में पानी आना स्वादिष्ट खाने को देखकर खाने की इच्छा होना जलेबी देखते ही गीता के मुंह में पानी आ जाता है प्रश्न नंबर उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए यह हमें उदाहरण दिया गया है उदाहरण प्रशंसा उसका विलोम शब्द क्या है निंदा तो अच्छे कार्य करने वालों की प्रशंसा होती है बुरे कार्य करने वालों की निंदा होती है एक मित्र का विलोम शब्द शत्रु मित्र हमेशा हमारी मदद करता है शत्रु हमें हमारे लिए कठिनाइयाँ पैदा करता है दूसरा धूप उसका विलोम शब्द है छाव गर्मी में लोग धूप से बचने के लिए छाव में बैठते हैं सर्दियों में लोग धूप में बैठकर गर्मी का आनंद लेते हैं पसंद ना पसंद। मुझे गाजर का हलवा बहुत पसंद है मुझे करेले की सब्जी खाना ना पसंद है भलाई का विरोध शब्द बुराई दूसरों की भलाई करने से मुझे खुशी मिलती है हमें दूसरों की बुराई करनी नहीं चाहिए पाँच अधूरा तो पूरा पर्व का गृह कार्य अधूरा था इसलिए उसे डांट पड़ी दिया ने अपना काम पूरा कर दिया शांत अशांत शांत वातावरण में पढ़ाई करना आसान होता है और शांत वातावरण में काम करना अच्छा नहीं लगता प्रश्न नंबर छ ब दिए गए शब्द के लिए समानार्थी शब्द कोष्टक में से ढूंढकर वाक्य प्रयोग कीजिए उदाहरण सुगंध तो सुवास सुगंध का समानार्थी शब्द सुवास है फूलों की सुगंध सबको अच्छी लगती है फूलों की सुवास सबको अच्छी लगती है एक बहुत तो ज़्यादा वह बहुत तेज़ दौड़ता है वह बहुत ज़्यादा खाना खाता है सरताज यानी सर्वश्रेष्ठ विराट कोहली को क्रिकेट का सरताज माना जाता है पर्व को उसकी कड़ी मेहनत का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला तीन मन, मन पसंद मनपसंद बगीचे में खिले रंग बिरंगे फूल बहुत मनभावन लग रहे थे माँ ने आज मेरी मनपसंद मिठाई बनाई है चार आरोग्य यानी स्वास्थ्य योग करने से हमारा आरोग्य अच्छा रहता है अच्छा स्वास्थ्य जीवन का सबसे बड़ा वरदान है प्रश्न नंबर सात अ निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण छाँट कर लिखिए उदाहरण राहुल ऊंचा लड़का है तो उसका विशेषण है ऊंचा एक रीना लाल गाजर खा रही है विशेषण है लाल यह मीठा चाकू चीकू है तो उत्तर है मीठा गिलास में थोड़ा पानी है उत्तर है थोड़ा गौरव ने बड़ा खिलौना खरीदा तो विशेषण है बड़ा काला घोड़ा दौड़ता है तो काला मेरे पास हरी पेन है उसमें विशेषण है हरी प्रश्न नंबर सात ब निम्नलिखित वाक्यों में से क्रियापद छांटकर कर लिखिए उदाहरण रोहन पढ़ता है तो क्रियापद है पढ़ता है एक बिना दौड़ती है तो क्रियापद है दौड़ती है राजा ने सभा बुलाई क्रियापद बुलाई इरफान पानी पीता है क्रियापद है पीता है दिया काव्य लिखती है क्रियापद है लिखती है विराट खेलता है क्रियापद है खेलता है प्रश्न नंबर आठ मातृभाषा में अनुवाद कीजिए एक गाजर से हलवा बनता है गाजर हलवो बने छे। बिरजू चाचा सो गए बिरजू काका सुई गया तौ सभी सब्जियां मेरे बिना अधूरी है बधी शाक भाजी मारा वगर अधूरी है चार બિરજુ ચાચા આપને કામ મેં મશ્કૂલ હો ગઈ બિરજુ કાકા પોતાના કામમાં મશ્કુલ અથવા તલ્લીન થઈ ગયા કરેલા સ્વાસ્થ્ય કે લીએ બહુત લાભદાયી હૈ કરેલું સ્વા આરોગ્ય માટે અથવા સ્વાસ્થ્ય માટે ખૂબ જ લાભદાયી છે મસાલે રસોઈ સ્વાદ ઓર સુગંધ પ્રદાન કરતે હૈ મસાલા રસોઈને સ્વાદ અને સુગંધ આપે છે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે આપણો આ હિન્દી પાઠ નવ શોર પાઠ અહીં સમાપ્ત કરીએ છીએ